क्या आप जानते हैं बुर्ज खलीफा की हाइट पहले 550 मीटर रखी जानी थी, लेकिन फिर इसको ऊंचा करते करते 829 मीटर तक बढ़ा दिया गया। और आज तक जिस देश ने भी इतनी ऊंची बिल्डिंग बनाने की कोशिश करी है, उन सारी बिल्डिंगों के काम बंद पड़े हैं। और चीन जैसे देशों ने तो 500 मीटर से ऊंची बिल्डिंग बनाने पर बैन लगा दिया है। आखिर क्या कारण है कि कोई भी देश बुर्ज खलीफा जितनी ऊंची बिल्डिंग चाहकर भी नहीं बना सकता? दोस्तों, चीन जैसे देशों में आज ऐसी ऐसी बिल्डिंगें बन चुकी हैं जिनको बना पाना नामुमकिन सा काम था। लेकिन जब 2013 में 840 मीटर ऊंची बिल्डिंग बनाने का प्लान किया गया तो सरकार ने इस पर भी बैन लगा दिया। तो दोस्तों, इतनी ऊंची बिल्डिंग बनाने पर उसके लिए खुद का वजन संभाल पाना बहुत मुश्किल होगा। और तो और इतनी ऊंचाई पर हवा भी बहुत तेज चलती है। इसी के चलते बहुत से देशों का मानना है कि ये सिर्फ